तो भाई इस एसी में कंप्लेन आया कि एसी हमारा काम ही नहीं कर रहा है। रिमोट से ऑन करके देखा तो एसी तो ऑन हो गया, लेकिन इसका ब्लोअर जो है वो रुका पड़ा है। हाथ से घुमा के देखा तो ब्लोअर तो चल पड़ा, लेकिन काफ़ी तेज़ आवाज़ कर रहा है ब्लोअर। तो अभी हमें ग्रिल ओपन करके देखना पड़ेगा कि कहाँ टच हो रहा है ब्लोअर, क्योंकि ब्लोअर कहीं ना कहीं बॉडी से टच हो रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये नीचे बॉडी में ब्लोअर टच हो रहा है। रीज़न है कि इसका स्क्रू जो है लूज हो गया है, इसलिए मोटर नीचे आ गई है। और अभी हमने स्क्रू टाइट कर दिया है और वापस से लूज होके मोटर नीचे ना आ जाए, इसलिए गत्ता भी लगा दिया नीचे। अभी आप देख सकते हैं ब्लोअर बिल्कुल फ्री है और ओके है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें।